अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मेरे सरे की बिरा। उम्मीद करेंदा कि तुसा सारे मेरे बिरा ठीक हो सो। अल्लाह करे जितना वो हंसते ते वसदे रहो, अल्लाह तक आबाद रखे। तुसा मैं हाँ तुहाडा अपना अब्दुल कयूम ते तुसा दे पियो मेरा यूट्यूब चैनल हर फन मोलाई ते ताकू मैं हुण अपने सरे की देहात का माहौल लिखेंदा पिया हुंदा विजिट करवे सा वीडियो के जरिए। सब तो पहले ताकू ये बेर लिखेंदे पियूँ नाजरीन। ये बेर तय किस्मा इंदे विच एक किस्म सेब दी है, बी पेमटी है माशाल्लाह। इंदा फल भी तुहाडे सामने देखो। तो बाकी इंशाल्लाह देहात दी जो भी देहात दी गुजरान है, देहाती लोगों दी गुजरान है, जो भी साडा माहौल है अपने खूबसूरत देहात तक मनाजर दिखे सो इंशाल्लाह ही वीडियो दे विच। ते तुसा साडी वीडियो को पूरा देख सो, लाइक ते शेयर करे सो, सब करे लाजमी करो सो, तो पूरा वीडियो को डिठा करो। अच्छा नाजरीन, कल असां अगली वीडियो की तैयारी बैठे करेंदे आसे, इतें कर बैठे आसे ते अल्लाह ताला दा लख लख शुक्र है। इतें कर मतलब बहु वड़ा सांप आई, अल्लाह ताला ने मेरे को बचा की दे, अल्लाह ताला दा लख लख करम थे। ते जिमें मैं सांप को डिठे मैं सदियम सफदर भाई को इन्हें आके सांप को मारन की कोशिश की ने, लेकिन सांप मरण को बच निकले। अपना गायब थी गया कितना गायब थी गया एंदा ही था असा ही पासे वीडियो ते ना बासू ए तू ए इवे सामने नाजरीन बैठे वाल पता नहीं केंदो गायब थी कचरे दे विच पै गए। बाकी अल्लाह ताला तक सलामत रखे। तुसा साडी वीडियो दा विजिट किता करो, लाइक ते शेयर जरूर किता करो। ये साडा अपना मतलब सरेके दा माहौल, देहाती माहौल, मेहनत कश लोग हूँ। ये मेरी बस्ती दे प्यो तुहाडे सामने नाजरीन। मैं खुद मजदूर बंदा, लेकिन अल्लाह दा लख लख शुक्र है कि अल्लाह ताला मेरे को अपना मोहताज किते कोई इंसान दा मोहताज नहीं सी कीता। कि मैं अपनी मेहनत करके अपनी यूट्यूब पे सोचे मैं फैसला किया यूट्यूब पे अपना मेहनत करके अपनी हलाल रिज्क मतलब कमा के खावा, तो लोगों को भीख मंगण की बजाय अपनी मेहनत करके खुद खावा। अच्छा नाजरीन, ये है साडा अपना मुलेर मोहम्मद अकरम ते माखियाँ होंजन पिया कने देसी भी खालिस माखी। जेरे दोस्त को माखी ज़रूरत होवे असा अपनी कमेंट्स करते अपना रब्ता नंबर दे देसन, असा तुहाडा इंशाल्लाह हिंदे नाल रब्ता करवा देसूँ। ते बिल्कुल खालिस और खालिस VIP माखी तक कोई मिल सी देसी। अच्छा नाजरीन, ये मौसम दा साग तैयार पे थींदे 12 मिनट